Assalamu alaikum students, today we have to start our sixth chapter of the book and the chapter name is graphics in basic. मतलब GW basic के अंदर हम graphics के साथ अगर deal करें तो how we could deal with the graphics. Let's start with the chapter. First, there is a brief introduction about graphics. Graphic is an art to design and produce pictorial representation of information. अब वो कहते हैं graphics basically एक art है design करने का और produce करने का pictorial representation की form में. मतलब picture की form में अगर हम अपने ideas को अपने designs को picture की form में represent करें, अपनी information को picture की form में represent करें, that could be called the graphics. ठीक है? This is the definition of graphic. This facility is provided in almost all the variants of basic language. It is displaying information on screen. Graphic is that area of computer programming which is highly in use these days. It depends on the hardware such as input, output and graphic card, color graphic adapter or video graphic array. Now, basically, graphic nowadays is one of the most important area of research, or you can say area of design nowadays. It's highly used in computer programming languages as well as in other aspects of daily life. So graphic, if you are well aware of the graphic, you are a good graphic designer. Okay, so a graphic designer is one of the good job. Graphic designing is a very vast course of study in programming languages, also in Photoshop. Graphic designing, you need to use Photoshop, Corel Draw, and there are multiple applications from where you can learn the graphics. So the major area on which the graphic depends, it all depends upon the hardware. हार्डवेयर पे डिपेंड करता है, मतलब आपके ग्राफिक कार्ड्स पे डिपेंड करता है कि जो आप किस क्वालिटी का ग्राफिक कार्ड यूज कर रहे हो और उन पे किस तरह से आप ग्राफिक डिजाइनिंग करते हो. ठीक है, लेट अस स्टार्ट फ्रॉम द बिगिनिंग. योर स्क्रीन इज मेड अप ऑफ हंड्रेड्स ऑफ पिक्सेल्स. द नंबर ऑफ पिक्सेल्स हॉरिजॉन्टली एंड वर्टिकली डिटरमिन्स द रेजोल्यूशन ऑफ योर मॉनिटर. नाउ द स्क्रीन यू कैन सी राइट नाउ, और द स्क्रीन इन विच यू आर व्यूइंग ऑन योर कंप्यूटर स्क्रीन, यू कैन सी दैट द स्क्रीन और योर टीवी मॉनिटर, ऑल ऑफ दीज आर अ कॉम्बिनेशन ऑफ हंड्रेड्स एंड थाउजेंड्स ऑफ पिक्सेल्स. And what are the pixels? We have studied in the previous classes as well that pixels are the small dot on the screen, small dot, multiple hundreds and thousands of small dots combines and they make a complete screen. ठीक है ना, अक्सर हम जब कोई फोटोग्राफ लेते हैं, फोटोग्राफ को हम जूम इन करते रहें तो क्या होता है कि आपको पता चलता है कि एक एक लाइन की फॉर्म में आपकी वो बॉक्स, छोटे छोटे बॉक्स बने होते हैं और उनसे आपकी पूरी पिक्चर जो है वो जुड़ी हुई होती है. तो ये जो स्क्रीन होती है ये भी इसी तरह होती है, छोटे छोटे बॉक्सेस, छोटे छोटे डॉट्स आपस में जुड़े हुए होते हैं. एंड द नंबर ऑफ पिक्सेल्स हॉरिजॉन्टली एंड वर्टिकली डिटरमिन्स द रेजोल्यूशन ऑफ योर मॉनिटर. तो वो जो छोटे छोटे डॉट्स होते हैं उनको अगर हम हॉरिजॉन्टली और वर्टिकली दोनों तरह मेजर करें तो फिर हमें पता चलेगा कि आपके जो स्क्रीन है उसकी क्या रेजोल्यूशन है. रेजोल्यूशन सुनते हैं ना, 1024x786, इस तरह से रेजोल्यूशन होती हैं. हर स्क्रीन की, हर कंप्यूटर की, हर डिवाइस की अपनी रेजोल्यूशन होती हैं. ठीक है, तो वो रेजोल्यूशन का बेसिकली मतलब आपकी पिक्चर की क्वालिटी है एक्चुअली अगर देखा जाए. इन GW बेसिक वी कैन बी इन एनी नंबर ऑफ ग्राफिक्स मोड विच डिफाइन द current graphic resolution, text resolution, number of colors and number of video pages. Now in GW basic there are the major concerns major concern in which we will deal there would be the different modes of the graphics. उसके अंदर होगा कि आपने अगर graphic की कोई diagram draw करनी है उसके लिए क्या resolution होनी चाहिए, आपके text अगर आपने लिखना है उसके लिए क्या होनी चाहिए, videos हैं और वो सारे अगर combination of colors वगैरह हैं उन सारों के लिए क्या चीजें select करनी है आपने. ठीक है, there are 13 screen graphic modes. Up screen 13 modes hain aapke graphics ke, screen ki graphics ke 13 modes hain and each has its different purpose, aur har ek ka apna ek alag purpose hai. There are several ways of drawing to the screen, each use things called coordinates to define what the area of the screen to use. अब हर एरिया, हर पूरे ग्राफिक के उसमें एक एरिया कोऑर्डिनेट्स होते हैं. मैंने अभी आपको बताया हॉरिजॉन्टली और वर्टिकली, इफ यू विल मेजर द हॉरिजॉन्टल एंड वर्टिकल पिक्सेल्स ऑन द स्क्रीन देन वी कैन रीच टुवर्ड्स द रेजोल्यूशन ऑफ द ग्राफिक्स. सो द थिंग इज दैट द कोऑर्डिनेट्स आर बेसिकली यूज्ड टू डिफाइन द ग्राफिक. ओके, अ कोऑर्डिनेट इज अ स्पेसिफिक पिक्सेल. पिक्सेल का अनदर नेम ऑफ पिक्सेल इज पिक्चर एलिमेंट.
A pixel is one dot on the screen, and it is one of the most important MCQ also. Pixel is also known as, it is known as picture element. ठीक है, a pixel is one dot on the screen. एक screen पर एक dot अगर हम लगा दें तो उसको हम कहेंगे this is a pixel. Your computer screen is made with 1 million little square of color pixel. You can determine any coordinate. अच्छा, अब वो कहते हैं कंप्यूटर स्क्रीन के ऊपर जो है वो 1 million little squares होते हैं. वह छोटे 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 अगर मेजर करें तो एक कंप्यूटर की स्क्रीन पे 1 million pixels आपको नजर आएंगे. ठीक है, और 1 million pixels जब आपको नजर आएंगे तो आप उनके हॉरिजॉन्टल और वर्टिकल पिक्सल को मेजर कर उसके कोऑर्डिनेट्स भी डिफाइन कर सकते हैं. अ कोऑर्डिनेट कैन बी डिटरमाइंड बाय काउंटिंग द नंबर ऑफ पिक्सल्स डाउन एंड द नंबर ऑफ पिक्सल्स टू द राइट ऑफ द पिक्सल. वही बात, हॉरिजॉन्टली वर्टिकली इन दोनों को मेजर कर लेंगे आप तो फिर आपके नंबर ऑफ कोऑर्डिनेट्स भी आ जाएंगे. बेसिक प्रोवाइड्स थ्री मोड्स ऑफ डिस्प्लेइंग डेटा. आप जीडब्ल्यू बेसिक में तीन मोड्स हैं डेटा को डिस्प्ले करवाने के. फर्स्ट वन इज टेक्स्ट मोड, नेक्स्ट इज मीडियम रेजोल्यूशन ग्राफिक मोड एंड द लास्ट वन इज हाई रेजोल्यूशन ग्राफिक मोड. टेक्स्ट मोड में क्या होता है, टेक्स्ट मोड इज यूज फॉर ओनली टेक्सचुअल डेटा. टेक्स्ट मोड सिर्फ टेक्सचुअल डेटा के लिए यूज होता है, मतलब आपने अगर उसके अंदर टेक्स्ट लिखना है और बहुत थोड़ी ग्राफिक्स होती है, मतलब कोई लाइन शाइन ड्रॉ अगर आपने कर ली तो वो हो गया, टेक्स्ट मोड उसको सपोर्ट कर देगा. इसके अलावा ऐसे आप कंप्लीट डायग्राम्स टेक्स्ट मोड में नहीं बना सकते. ठीक है, is only for the textual data. In text-based graphic, text and lines can be drawn on the screen. Wohi baat jo abhi maine aapko batai, this is one of the most important topic. Ye jo modes hai na, iske tino modes bahut important hai. As a short, as a long, dono tarah bahut important hai. Achha, text-based graphics mein kya hota hai ki aap text-based mein you can only draw the lines and you need to write the text only on the screen. The whole screen is divided into 80 columns and 25 rows. अब एक जो पूरी स्क्रीन होती है उसको हम दो तरह से डिवाइड करते हैं, कॉलम्स और रोज की फॉर्म में. कॉलम की अगर बात करें तो उसके अंदर हम 80 कॉलम्स हमारे आते हैं, एक स्क्रीन के ऊपर आपके 80 कॉलम्स आते हैं. और रोज की बात करें तो आपकी 25 रोज आती हैं. ये याद रखना है, व्हाट इज द नंबर ऑफ रोज एंड कॉलम्स इन द टेक्स्ट मोड, 80 कॉलम्स 25 रोज. इट हैज 16 कलर्स आउट ऑफ एनी टू कलर्स पैलेट. अच्छा, 16 कलर्स होते हैं और दो जो होते हैं वो पैलेट के कलर्स होते हैं. पैलेट कलर्स के लिए एक पूरा टेबल उसने आगे दिया हुआ है. कॉलम्स आर काउंटेड फ्रॉम 0 to 39 और 79 एंड रोज फ्रॉम 0 to 24. अब जो कॉलम्स का काउंट होता है वो आपके देखें, यहाँ पर 80 कॉलम्स थे और 25 रोज थे. सो द कॉलम काउंट विल बी फ्रॉम 0 to 39 और इट यू कैन से 0 to 79. ये दो फिगर्स उसने यहाँ दी हुई है. आप 0 से 40 तक भी वो सपोर्ट कर लेते हैं और 80 तो मैक्सिमम रेंज इसकी कॉलम की 80 है, तो 0 से 79 तक चलेगा. और जो रोज है वो 25 रोज थी, तो मतलब उसका काउंट कहाँ से होगा, 0 से लेकर 24 तक. तो टोटल ये 25 रोज बन जाएंगी. मीडियम रेजोल्यूशन ग्राफिक मोड. अब ये थी सारी करेक्टरिस्टिक आपकी टेक्स्ट मोड की. नेक्स्ट वन इज मीडियम रेजोल्यूशन ग्राफिक मोड. मीडियम रेजोल्यूशन ग्राफिक मोड इज यूज्ड इन ड्राइंग ग्राफिक. ग्राफिक्स को ड्रॉ करने के लिए यूज होता है. द डिस्प्ले स्क्रीन इज डिवाइडेड इनटू अ मैट्रिक्स कंसिस्टिंग ऑफ 320 कॉलम्स एंड 200 रोज ऑफ पिक्सल्स. अच्छा, अब ये जो मीडियम रेजोल्यूशन है इसकी कॉलम्स और रोज जो है इसमें 320 कॉलम्स है और 200 रोज है. जो हमारा टेक्स्ट मोड था उसके अंदर हमारे 80 कॉलम्स थे और 25 रोज थे, यहाँ पर 320 कॉलम्स और 200 रोज है. तो देखें, इसकी स्क्रीन बहुत बड़ी होगी, इसके ग्राफिक की क्वालिटी बहुत अच्छी होगी एज कम्पेयर टू द टेक्स्ट मोड ग्राफिक क्वालिटी. Thus, the position of each and every pixel will be determined by its coordinate on x-axis and y-axis of the screen. तो इसकी जो क्वालिटी है पिक्सल का, पिक्चर की एलिमेंट की पूरी, ये किस तरह आप मेजर कर सकोगे, x-axis और y-axis दोनों को coordinates को आपस में join करेंगे तो फिर आपको उस पूरे स्क्रीन की एक्चुअल पोजिशन पता चल जाएगी. This graphical mode works with 4 colors. अब उस पीछे जो text mode अभी हमने पढ़ा उसमें 16 colors थे, हमने बताया 2 palette colors थे और वैसे 16 colors थे. इसके अंदर उसने बताया कि इसके अंदर आपके 4 colors हैं. The different 4 colors are 0, 1, 2, 3. One of 16 color can chosen for background and one for foreground. अच्छा, ये 4 तो basic colors हैं. उसके बाद उसने कहा कि foreground और background के लिए आप अलग color choose कर सकते हैं. Each of foreground and background palettes is given in the table 6.1. अब वही जो palette का table दिया हुआ आगे पे 6.1 टेबल है, नेक्स्ट पेज पर आपके है, वहां से आप कोई भी कलर चूज कर सकते हो. उसका कलर कोड आपको देना पड़ेगा तो वो कलर आपकी स्क्रीन पर रिप्रेजेंट हो जाएगा. एंड द लास्ट वन इज हाई रेजोल्यूशन ग्राफिक मोड. हाई रेजोल्यूशन ग्राफिक मोड इज यूज्ड इन ड्राइंग ग्राफिक्स विद मैट्रिक्स ऑफ 640 × 200 पिक्सल्स. अब इसकी कॉलम और रोज कितनी है, कॉलम्स इसमें 640 है और रोज इसमें 200 है. देखिए, सबसे ज्यादा हाई रेजोल्यूशन, हाई क्वालिटी की ग्राफिक्स आपको हाई रेजोल्यूशन ग्राफिक मोड में शो होगी.
वी आर एबल टू डिस्प्ले द टेक्स्ट करेक्टर्स इन 25 लाइंस ऑफ 80 करेक्टर्स इन ईच लाइन. अब वो कहते हैं हम इसके अंदर एक लाइन के अंदर टेक्स्ट के जो करेक्टर हैं 25 लाइंस 80 करेक्टर्स को यूज करते हुए हम 25 लाइंस लिख सकते हैं और हर लाइन में हम 80 करेक्टर्स लिख सकते हैं आसानी से. 25 लाइंस एक हम पेज कह लो, एक स्क्रीन कह लो, उस पर लिख सकते हैं. तो जो हाई रेजोल्यूशन ग्राफिक मोड है, इट इज वन ऑफ द मोस्ट इंपॉर्टेंट एंड वन ऑफ द मोस्ट हाईली प्रिसाइज्ड ग्राफिकल मोड. Okay, so these were the three graphic modes in GW Basic: text mode, medium resolution graphic mode, and high resolution graphic mode. Okay, moving towards the next page, page number 80. Now there are the different statements. अब statements दी गई हैं उसने कि आपने graphics अगर draw करनी है अपनी screen पर तो आपको सबसे पहले तो ये choose करना पड़ेगा कि आपने screen कौन सी लेनी है. ठीक है ना, अब स्क्रीन की कौन सी क्वालिटी आपने लेनी है, स्क्रीन का कौन सा मोड आपने लेना है वो आपको सिलेक्ट करना पड़ेगा. उसके बाद आपने जो भी स्टेटमेंट्स उसमें यूज करनी होंगी, अगर आपने उसमें सर्कल ड्रॉ करना है और आपने स्क्वायर ड्रॉ करना है, आपने डिफरेंट शेप्स, अगर डिफरेंट टाइप ऑफ शेप्स आपने ड्रॉ करनी है तो वो फिर आपको उसके अकॉर्डिंग स्टेटमेंट्स लेनी पड़ेंगे. ठीक हो गया. अच्छा, अब है स्क्रीन स्टेटमेंट. द स्क्रीन स्टेटमेंट इज कॉमनली यूज्ड टू सेलेक्ट अ स्क्रीन मोड एप्रोप्रिएट फॉर अ पर्टिकुलर डिस्प्ले हार्डवेयर कॉन्फ़िगरेशन. वो कहते हैं स्क्रीन स्टेटमेंट जो होती है आपकी, कॉमनली स्क्रीन मोड जो होता है ये आपके पर्टिकुलर, आप ये देखते हो कि आपकी जो हार्डवेयर की कॉन्फ़िगरेशन है, बेसिकली डिस्प्ले जो है हार्डवेयर का वो किस तरह का है, उसकी बेस पर आपने अपनी स्क्रीन को सेलेक्ट करना है, इसकी डेफिनेशन है. For example, the supported hardware configuration like IBM monochrome display and printer adapter, MDPA, full form देखे, MDPA, monochrome display and printer adapter, ये IBM का एक उसने बताया आपके hardware configuration. With mode 0 is used to connect only to the monochrome display. अब ये जो एक display उसने बताया है, ये आपकी hardware का display, जैसे उसने बताया ना आपको कि particular hardware के display के according आपको अपनी screen select करनी होती है. तो ये एक IBM का मोनोक्रोम डिस्प्ले एंड प्रिंटर अडॉप्टर एक उसका डिस्प्ले है. अब इसके अंदर वो कहते हैं सिर्फ आप मोड जीरो कनेक्ट कर सकते हो क्योंकि ये सिर्फ मोनोक्रोम को डिस्प्ले करता है. मोनोक्रोम मतलब ब्लैक एंड व्हाइट को सपोर्ट करता है, इसके अलावा और कलर्स इसमें सपोर्टिव नहीं है. प्रोग्राम्स रिटन फॉर दिस कॉन्फ़िगरेशन मस्ट बी इन टेक्स्ट मोड ओनली. अब ये जो इसमें आप प्रोग्राम्स लिखोगे तो वो कहते हैं सिर्फ टेक्स्ट मोड के लिख सकते हो क्योंकि सिर्फ इसके अंदर आप ब्लैक एंड व्हाइट आपको रिप्रेजेंट होता है, उसके अलावा कोई चीज आपको रिप्रेजेंट नहीं कर सकते. ठीक है. अच्छा, अब स्क्रीन स्टेटमेंट का सिंटेक्स क्या है, मतलब GW बेसिक पे आप क्या टाइप करोगे तो आपकी स्क्रीन जो है वो चेंज हो जाएगी. तो उसके लिए आपको सबसे पहले स्क्रीन का वर्ड लिखना होगा, SCREEN, स्क्रीन का वर्ड लिखना होगा. उसके बाद आपको मोड बताना होगा कि कौन सा मोड यूज कर रहे हो. उसके बाद कलर स्विच में आपको कलर्स, जितने भी कलर्स हैं उसके अंदर से कोई भी कलर जो आपने यूज करना है अपनी स्क्रीन के लिए आपको वो बताना होगा. ठीक है. Where screen mode is a numeric value from 0, 1, 2, 7, 8, 9, 10. अब modes उसने बता दिए यहाँ पर 0, 1, 2, 7, 8, 9, 10. ये आपके full modes हैं. Mode के जगह आप ये numbers कोई भी दे सकते हो जो आपको screen चाहिए. It may not be run on each type of computer or monitor because it depends on the display card and monitor's type. अब वो कहते हैं सारे मोड जो हैं वो हर कंप्यूटर को सपोर्ट नहीं करेंगे. क्यों नहीं करेंगे? हो सकता है कोई मोनोक्रोमिक मोनिटर हो, वो सिर्फ ब्लैक एंड व्हाइट कलर को सपोर्ट कर रहा हो और आप उसमें 7 का मोड दे दो तो वो चल ही नहीं सकेगा वो, क्योंकि 7 का मोड कलर मोड को सपोर्ट करता है. तो ये जो सारी चीजें हैं ये बहुत इंपॉर्टेंट है, इस बात को ध्यान में रखना है कि आपकी स्क्रीन, आपका मोनिटर, आपकी डिस्प्ले की टाइप क्या है. ठीक है. Different modes of screens are below. Screen modes उसने दोबारा बता दिए 0, 1, 2, 7, 8, 9 और 10. In basic language, screen mode 0 is by default mode. By default screen mode कौन सा है आपका? 0 है. It is only text based. सिर्फ ये text based है. आपका screen mode जो है वो text based है. And it can be viewed on the screen. अब 0 का जो mode है इसके अंदर आप सिर्फ text लिख सकते हो. ठीक है. ये black and white है. इसके अंदर और कोई चीजें add नहीं कर सकते. And it can be viewed on the screen. Screen mode 1 activates medium resolution graphic mode. अब screen mode 1 से क्या होता है? आपका medium resolution graphic mode activate हो जाता है. Graphic up to resolution 320 into 200 pixels can be obtained from it. वो जो medium resolution की resolution ही इतनी है 320 columns into 25 200 rows. तो ये जो graphics mode है इसके अंदर 320 into 200 pixels जो है वो इसे support करता है. Screen mode 2 activates high resolution graphic mode. अब जब वो modes का बता रहा है आपको, 1, 2 mode बता रहा है. 0 पे उसने बताया कि वो textual mode को support करता है. 1 पे उसने बताया कि ये medium resolution को support करता है. अब 2 जो है वो high resolution को support करेगा. ठीक है. और इसके अंदर high resolution की आपके resolution क्या है? 640 into 200 pixels can be obtained in it. It also needs good quality monitors like CGA, color graphic adapter, EGA, enhanced graphic adapter and VGA. अब वो कहते हैं ये जो आपका third, ये जो high resolution graphic mode है, ये आपका
कितनी चीजों को मॉनिटर्स, कौन सी क्वालिटी के मॉनिटर्स को सपोर्ट करते हैं, सीजीए कलर ग्राफिक अडॉप्टर अगर आपके मॉनिटर में फिक्स हो तब सपोर्ट करेगा, ईजीए इनहेंस ग्राफिक अडॉप्टर लगा हुआ, या वीजीए का कार्ड आपका कोई भी लगा हुआ हो तो फिर आप ये जो है हाई रेजोल्यूशन ग्राफिक बोर्ड है इसको सपोर्ट कर पाओगे या इससे रिलेटेड कोई भी ड्रॉइंग्स बना सकोगे। ऑल राइट, अब समझ आ रही है स्क्रीन मोड किस तरह से काम करता है। Screen mode 7, 8, 9, 10 are also used to draw medium resolution and high resolution graphics. All of them support graphics and good quality result can be obtained in them. Some major screen modes describe below. Ab 7, 8, 9, 10. Ab usne yahan par 0, 1, 2 ka to bata diya tha ki 0 pe text mode hai, 1 pe medium resolution hai, 2 pe high resolution hai. Ab wo kehte hain 7, 8, 9, 10 jo hai ye medium aur high dono resolutions ko support karte hain and you can make the good graphics by using these types of mode. Okay, so these are the few modes. The type, zero पे उसने बता दिया, table की form में उसने बता दिया, zero सिर्फ text mode के लिए है, आप इसके अंदर graphics use नहीं कर सकते। One जो है ये medium resolution graphic mode है, इसके अंदर सिर्फ 4 colors हैं और 320x200 rows इसकी column और rows हैं। और फिर second आपका high resolution है, इसमें 2 colors आपके black और white आ रहे हैं और 640x200 इसकी columns एंड rows हैं। फिर 7 पे वो दे रहा है, 8 पे, 9 पे, 10 पे और उसके बाद 11, 12 और 13, ठीक हो गया। For various screen modes and display hardware configuration, different attributes and color settings exist. See the palette statement for the discussion of attribute and color number. The default attributes and colors are for more screen modes. अच्छा, आप colors बता रहा है कि कौन-कौन से colors basically आप use कर सकते हैं। तो ये color का पूरा 6.1 जो table मैंने पीछे बताया ना, वो उसको बता रहा है कि अब अगर आप zero लिखोगे तो कौन सा color आएगा? Black आएगा। One करोगे तो blue आएगा। Two करोगे तो green आएगा। Three करोगे तो cyan आएगा। Four करोगे तो red आएगा। Fifth पे magenta, sixth पे brown, 7 पे व्हाइट, 8 पे ग्रे, 9 पे लाइट ब्लू, लाइट ग्रीन एटसेट्रा एंड 15 पे हाई इंटेंसिटी व्हाइट कलर आएगा। ठीक है, ये कलर्स का टेबल है आपका। अब मोड्स भी उसने साथ साथ बता दिया कि अगर आप मोड कौन सा यूज करोगे, मोड 1 पे 0 करोगे तब आएगा, 2 पे 0 करोगे तब आएगा, ये सारे मोड्स भी साथ साथ उसने डिस्क्राइब कर दिए। ठीक हो गया, इट्स आई थिंक इट्स इनफ फॉर टुडे। We will start from the color statement in our next class, inshallah. Take care, all of you. Allah Hafiz.